ignorant. نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما شفاء العي السؤال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل جسے روزانہ شب 7:05 پر جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین مکرم, آج بھی ہمارے ساتھ آپ کے سوالات لیے سینئر ترین مفتیان کرام کا پینل موجود ہے جو انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات آپ کو دیں گے. میں سب سے پہلے اپنے سینئر ترین مفتیان کرام کا تعارف آپ کی خدمت میں کروانا ضروری سمجھتا ہوں. ہمارے جو پہلے معزز مہمان ہیں ان کا اسم گرامی مفتی فیصل احمد صاحب ہے, سینئر استاد ہیں, سینئر مفتی ہیں جامعۃ الرشید کے, اس کے علاوہ شعبہ تخصصات کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی ہیں. ہمارے جو دوسرے معزز مہمان ہیں مفتی اویس صاحب, سینئر استاذ ہیں, سینئر مفتی ہیں جامعۃ الرشید کے. اسی طرح ہمارے جو تیسرے معزز مہمان ہیں وہ بھی انشاءاللہ کچھ دیر میں جوائن کریں گے تو ان کا تعارف میں اسی وقت کروا دوں گا. تو ہمارے جو سامعین ہیں ان کی طرف سے پہنچے ہوئے سوالات وہ ہم تک آج ہمارے پاس موجود ہیں. انشاءاللہ ہم اپنے مفتیان کرام سے ان کا جواب چاہتے ہیں. اور آپ کو تھوڑا سا یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کا اور اپنے سوالات کو اس پروگرام کا حصہ بنانے کا طریقہ کیا ہے, تو آپ کو بتاتے ہیں. طریقہ بڑا ہی آسان ہے. سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ گوگل کے سرچ انجن میں آپ نے لکھنا ہے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس, پیج آپ کے سامنے آئے گا, ٹرانسمیشن چل رہی ہوگی تو اس کے کمنٹ بار میں نیچے جا کے آپ نے اپنے نام, اپنے علاقے کے نام کے ساتھ اپنا سوال مینشن کرنا ہے. اس کے بعد جیسے آپ کا سوال ہم تک پہنچے گا, ہمارا جو پورا اسٹاف ہے اس سوال کو لکھ کے مرتب کر کے یکجا کر کے تواتر کے ساتھ انشاءاللہ اپنے پروگرام کا حصہ بنائے گا. تو پہلا سوال ہم پوچھیں گے مفتی فیصل احمد صاحب سے, جو کہ پوچھا ہے سعید نے, اور پوچھتے ہیں کہ سر میں سرکاری اسکول میں استاذ ہوں, کیا میں اسکول کی بجلی پر اپنا موبائل چارج کر سکتا ہوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ایسے دیانتدار لوگ بھی سرکاری اداروں کے اندر موجود ہیں جن کو موبائل چارج کرتے ہوئے بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم کوئی بددیانتی تو نہیں کر رہے. باقی جہاں تک اصل مسئلے کا تعلق ہے تو کیونکہ موبائل کے اندر بجلی کا بہت کم استعمال ہوتا ہے اور عام طور پہ اس کو کسی بھی ادارے میں بلکہ کسی کے گھر کے اندر بھی معیوب نہیں سمجھا جاتا, تو لہٰذا اگر آپ اسکول کی بجلی سے موبائل چارج کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. باقی یہ ہے کہ اسکول کی بجلی کو غیر ضروری طور پہ اپنے ذاتی استعمال میں لانا یہ منع ہے, لیکن کیونکہ یہ بہت ہی معمولی استعمال ہے اور عام طور پہ ہر جگہ اس کو برداشت کیا جاتا ہے تو یہاں پر بھی اس کی گنجائش ہوگی. صحیح, بہت شکریہ. مجھ صاحب اگلا سوال پوچھا ہے نذیر احمد نے پشاور سے, پوچھتے ہیں کہ کیا بیٹا والد کے بٹوے سے پیسے چرا سکتے ہیں؟ الٹا اگر پوچھتے تو کچھ بات بنتی بھی کہ باپ بیٹے کے بٹوے سے چرا سکتا ہے یا نہیں چرا سکتا, کیونکہ حدیث میں آیا کہ انت و مالک علی ابی کا, کہ تم اور تمہارا جو بھی مال ہے وہ تمہارے باپ کا ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ باپ اور بیٹا جب یہ بالغ ہو جاتا ہے بیٹا, تو یہ دونوں مستقل ایک شخصیت ہیں اور ان کا مال ان کا اپنا مال ہے, لہذا باپ کو بھی بیٹے سے لینا جائز نہیں ہے اور بغیر پوچھے, اور بیٹے کو بھی باپ سے لینا جائز نہیں. البتہ باپ کے لیے, چونکہ باپ کا نفقہ اور باپ کا خرچہ اگر باپ کے پاس گنجائش نہ ہو تو وہ بیٹے کے اوپر آئے گا, تو باپ کو اگر کبھی ایسی نوبت آ جائے اور بیٹا جو ہے اس کو نہ دیتا ہو تو اس صورت میں باپ کے لیے کچھ گنجائش ہو سکتی ہے کہ وہ بیٹے کے مال سے کچھ لے کے اپنا گزارا کرے, لیکن بیٹے کے لیے تو ہمیشہ کے لیے منع ہے اور اس کی کوئی گنجائش نہیں. بیٹے کے لیے ہمیشہ کے لیے منع ہے اور اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگلا سوال پوچھا ہے واصف اللہ نے شاملہ سے, پوچھتے ہیں کہ کیا ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں 1000 روپے رکھنے پر فری منٹس دیتے ہیں؟ یہ تو سود ہے, لیکن اکاؤنٹ سے جب ہم پیکیج لگاتے ہیں تو وہ بھی تھوڑا سا سستا دیتے ہیں, مثلاً 100 کا پیکیج 90 میں دیتے ہیں, چاہے اکاؤنٹ میں کتنی بھی رقم ہو, تو اس کا حکم اس صاحب سے پوچھ رہے ہیں.
जी इजी पैसा अकाउंट या इस किस्म के जितने भी अकाउंट्स हैं उसके अंदर अगर डिपॉजिट को मेंटेन करने पर कोई नफ़ा मिलता है तो उस सूरत में तो हम ये कहेंगे कि कर्ज़े की बुनियाद पर कोई नफ़ा मिल रहा है जी। और वो नाजायज़ होगा जैसे इन्होंने पहले सूरत में ख़ुद भी बताया। लेकिन अगर ऐसा कोई नहीं है बल्कि इन्होंने सिर्फ यानी चार्ज किया है मोबाइल और उस चार्ज करने पे उनको सस्ता पैकेज मिल रहा है और इसकी बुनियाद कोई डिपॉजिट मेंटेन करना नहीं है बल्कि एक क्लाइंट के तौर पे एक ऑफ़र की गई है जो कि तमाम जो भी क्लाइंट्स हैं उनको ये चीज़ें दस्तयाब हैं तो उस सूरत में ये सोच में नहीं आया। ठीक है, शुक्रिया। मुझ साहब का अगला सवाल पूछा है शाकिरुल्ला ने लकी मरवत से और पूछते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में असिस्टेंट लाइब्रेरियन की नौकरी करना हलाल है या हराम? जी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है ये बुनियादी तौर पे इसके नाम के साथ क्योंकि बैंक लगा होता है तो लोगों को इसमें बड़ा मुगालता होता है कि ये दरहकीकत बैंक है। ये ज़्यादातर अपने बैंकिंग ऑपरेशंस नहीं करता। ठीक, बैंकिंग ऑपरेशंस के लिए तो जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो पूरे पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद हैं वो करते हैं। सही, स्टेट बैंक के मुख्तलिफ काम होते हैं उनमें से एक काम इसका उस बैंकिंग का जो नेटवर्क है उसकी निगरानी करना है, उसको लाइसेंस देना है, उसको मॉनिटर करना है। उसके अलावा ये बुनियादी तौर पे मुल्क का कस्टोडियन होता है, बैतुलमाल होता है। अच्छा, और मुल्क का जितना भी यानी रिजर्व्स हैं उनको देखता है, उसके हवाले से मशवरे देता है। तो ज़्यादातर स्टेट बैंक के जो काम हैं वो ममलिकत के लिहाज से होते हैं, बैंकिंग के लिहाज से नहीं होते। ठीक है, और बैंकिंग के भी होते हैं क्योंकि जब बैंक्स को कभी पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो बैंक्स जो है वो स्टेट बैंक की तरफ जाते हैं जी। तो कभी कभी वो बैंकिंग फैसिलिटीज़ भी देता है लेकिन बैंकिंग फैसिलिटीज़ इसका यानी कोर बिजनेस नहीं है। तो इस लिहाज से स्टेट बैंक बुनियादी तौर पे एक जायज़ का इदारा है और उसका उसके अंदर काम करना हलाल है। ठीक है, अलबत्त इसके बाद शोबे ऐसे हो सकते हैं जिसमें ख़ास बैंकिंग की फैसिलिटीज़ हों और उसके अलावा कोई और काम ना होता हो तो वहाँ पर हम मना करेंगे, लेकिन आम तौर पर सब जितने भी मुलाजमीन हैं उनको हम जायज़ कहेंगे। और इन्होंने जो सूरत पूछी है उसके अंदर इन्होंने लाइब्रेरियन का पूछा है जो कि वैसे भी जायज़ है, तो लिहाजा इनके लिए स्टेट बैंक के अंदर काम करना जायज़। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब का। अगला सवाल पूछते हैं अपने दूसरे मेहमान मुफ्ती से जो कि पूछा है उस्मान ने उत्तर प्रदेश से। पूछते हैं कि मुफ्ती उवैस साहब से, एक मुसलमान मर्द और औरत का निकाह एक काफिर शख्स ने पढ़ाया तो क्या वो निकाह हो जाएगा? मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो गवाहों की मौजूदगी में इजाब व कबूल करने से निकाह हो जाता है। निकाह के अंदर जहाँ तक खुतबे की हैसियत की बात है तो सिर्फ इस्तेहबाब की है यानी मुस्तहब अमल है, खुतबे के बग़ैर भी निकाह हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सहल बिन साद का जो निकाह कराया बग़ैर खुतबे के करवाया था, तो इससे मालूम हुआ कि बग़ैर खुतबे के भी निकाह दुरुस्त हो जाता है। तो निकाह के सही होने के लिए और वैलिड होने के लिए खुतबे के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। खुतबा चाहे ना पढ़ाया जाए या कोई पढ़ाता है लेकिन काफिर है, मुसलमान है, तो उससे निकाह के सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अलबत्त चूँकि निकाह का जो खुतबा होता है उसमें निकाह की फजीलत और अहमियत को बयान किया जाता है और जो एक रिश्ता बनने वाला होता है उसकी अहमियत को उजागर किया जाता है और जो एक दूसरे के ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं उसको तफसील के साथ बयान किया जाता है, तो इसलिए बेहतर ये होता है कि निकाह का जो खुतबा हो कोई आलिम बामल इंसान पढ़ाए। लेकिन अगर किसी काफिर ने पढ़ा दिया तो निकाह का जो खुतबा है वो दुरुस्त हो जाएगा, निकाह भी सही हो जाएगा अगर दीगर जो शरायत हैं वो पाई जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अगला सवाल लौटेगा मुफ्ती फैसल अहमद साहब की खिदमत में जो कि पूछा है सादिया ने डेरा इस्माइल खान से। पूछती हैं कि बिटकॉइन के मुतालिक बताइए कि इससे मुनाफा कमाना कैसा है? जी बिटकॉइन है या दीगर जो क्रिप्टो करेंसीज हैं उनके बारे में उसूली बात यह है कि उनमें करेंसी की बाज़ सिफात मौजूद हैं जी, तो इस लिहाज से उसको बाज़ ज़रात करेंसी में शामिल करते हैं, लेकिन कानूनी तौर पे अक्सर जगह पे मना है और पाकिस्तान के अंदर भी मना है। तो इस लिहाज से एक बात तो इसमें यह आ जाएगी कि अगर हम उन लोगों का कॉल ले भी लें जो कि इसे किसी दर्जे में करेंसी मानते हैं जी, तो भी इसके अंदर लीगल इशू मौजूद है और कानूनी तौर पे ठीक नहीं है, लिहाजा इसका कारोबार करना ठीक नहीं। सही, ये तो एक बात हुई। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो पूछा गया है वो नफ़ा मुनाफे कमाने की बात की गई, ये आमतौर पे बिटकॉइन रखने से नहीं होता बल्कि बिटकॉइन की ट्रेडिंग से होता है जी। और बिटकॉइन की ट्रेडिंग बिल्कुल ऐसे ही होती है जैसे कि फॉरेक्स की ट्रेडिंग होती है जी। तो आम करेंसी के अंदर फॉरेक्स ट्रेडिंग की इजाज़त नहीं दी जाती, तो बिटकॉइन की भी ट्रेडिंग की इजाज़त नहीं है। क्योंकि बिटकॉइन ट्रेडिंग का मतलब यह है
कि आप जो है वहाँ पर आपके पास अगर 5 बिटकॉइन हैं लेकिन आप जो है वो 100 बिटकॉइंस पर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि बाकी चीज़ें आपके पास होती ही नहीं। सही। उसके अलावा अभी हाल ही में ये एक इशू उठा कि क्रिप्टो करेंसी का कोई अकाउंट था, कोई कंपनी थी, उसका जो अकाउंट था उसका मालिक एकदम से उसका इंतकाल हो गया और उसकी वजह से बहुत सारी करेंसी जो है उसका पासवर्ड ना होने की वजह से अब वो ख़तरे में है। तो इस किस्म की जो करेंसीज़ हैं उनमें अब ये एक नया इशू भी सामने आया है कि अगर आप उसको करेंसी मान भी लें लेकिन वो किसी एक आदमी जिसको पासवर्ड बताए अगर वो इंतकाल कर गया दुनिया से तो बहुत सारा निज़ाम जो है वो आगे पीछे हो जाएगा। तो लिहाजा इसको अवॉइड करना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुझ साहब का। अगला सवाल पूछा है मोहम्मद उस्मान ने उत्तर प्रदेश से, पूछते हैं कि एक शख्स मुसलमान है और वो अपनी दुकान पर होली का जो कलर होता है और होली का तमाम सामान वो फरोख्त करता है, तो ये उसके लिए जायज़ है कारोबार? जी, गैर मुस्लिमों के जो त्यौहार होते हैं ख़ास तौर पे जो उनके मजहबी त्यौहार हैं जी, उन त्यौहारों के अंदर शिरकत करना भी ठीक नहीं है। उसकी मुबारकबाद देना और उसके हवाले से कोई तोहफे तहाइफ का तबादला जी, ये चीज़ें भी ठीक नहीं होती। और यहाँ पर जो इन्होंने कहा है कि होली का पूरा सामान और वो चीज़ें फ़रोख की जाएँ, तो ये एक मासियत के अंदर, एक गुनाह के अंदर एक मुआवनत है। ठीक है, और इसकी बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। यहाँ पे दो बातें समझ लेनी चाहिए। एक तो ये कि इनका अमल नाजायज़ है। सही। क्योंकि ये ज़रिया बन रहा है एक मासियत का जी, और वो मासियत वैसे भी होनी है लेकिन बहरहाल इन्होंने अपना हिस्सा उसमें डाल लिया है, तो लिहाजा आप ये भी गुनाहगार होंगे। दूसरी बात यह है कि जो इनको रकम उसके बदले मिली है उसका क्या हुक्म होगा? सही। तो उसमें क्योंकि ये जो कलर्स होते हैं ये आम तौर पे वैसे भी बिकते होंगे जी, तो अगर होली के कलर इस किस्म के हैं कि वो कहीं और नहीं बिकते फिर तो वो सारे के सारे पैसे आप सदका करें। ठीक। अगर वो कहीं और भी बिक सकते हैं लेकिन होली की वजह से ख़ास उसकी कीमत बढ़ गई थी जी, तो जो डिफरेंस है ना, यानी असल जितना कलर की कीमत है वो आप रख लें और जो उसका इजाफा है वो सारा का सारा फिर आपको सदका करना हो। ठीक, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब का, बड़ा मुफसल जवाब दिया। अगला सवाल पूछते हैं आबिदुल्ला पिशावर से कि मुसलमान के लिए मंदिर की मुरम्मत का काम करना कैसे? जी बिल्कुल, अभी पीछे जो बात गुजरी तो ये उसी के अंदर आता है। ये एक मासियत के काम के अंदर मुआवनत है। ठीक है, तो लिहाजा इसकी गुंजाइश नहीं है। अलबत्ता क्योंकि इन्होंने तो नहीं लेकिन पिछला जो सवाल था वो इंडिया का था जी, और वहाँ के माशरे में बाज़ दफ़ा मजबूर होना पड़ता है इस तरह के कामों में। तो अगर कोई शख्स जो है बहुत ज़्यादा मजबूर हो और उसके पास कोई चारा ना हो, वो इनकार ना कर सकता हो, तो उसको कम से कम इतना करना चाहिए कि वो मंदिर की आम तामीरात में हिस्सा ले, ख़ास जहाँ पर बुत वगैरह इंस्टॉल होते हैं उन जगहों पर बिल्कुल ना जाए। सही। तो और अगर इससे भी बच सके तो बेहतर यही है कि उससे बचे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब का। अगला सवाल पूछा है बशीर ने गुजरावाला से, पूछते हैं कि मेरा दोस्त खल खाद का कारोबार करता है, मैंने उसे पैसे दिए हैं कि इन पैसों से खल खरीद कर फरोख्त कर दे और आधा नफ़ा उसका मुझे दे दे, वो इस पर राज़ी है, क्या ऐसा करना दुरुस्त है मेरे लिए? जी बिल्कुल, अगर इतना ही मामला है तो इसमें कोई ख़राबी नहीं है, ये मुजारबत है और इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है और वो उसको मैनेज करेंगे जी और दोनों नफ़ा आधा आधा ले लेंगे। ठीक, इसमें कोई हरज की बात नहीं। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है समीउर रहमान ने चकवाल से, पूछते हैं कि शिकारी लोग किसी परिंदे पर गोली चलाने से पहले तकबीर पढ़ते हैं कि इन पैसों से खल खरीद कर फरोख्त, नहीं तकबीर पढ़ते हैं, फिर अगर ज़बह करने से पहले उसका सांस भी निकल जाए तो कहते हैं कि वो हलाल है, इस बारे में थोड़ी सी वजाहत फरमा दें। जी, गोली के ज़रिए से अगर कोई शिकार किया है तो आम उसूल यह है कि जिस चीज़ से वो जानवर मरा हो, ख़ास तौर पे जब दूर से आपने मारा है उसे, तो उसका आलय जारहा होना ज़रूरी है, यानी ज़ख्मी करना। ठीक। और चीर कर ज़ख्मी करना। सही। एक एक के दबाव से ज़ख्मी करना। तो गोली जो होती है या जो छर्रे होते हैं वो आमतौर पर चीर कर ज़ख्मी नहीं करते बल्कि वो प्रेशर से और दबाव से जो है वो दबाव से, वरना आप किसी गोली को उठाएंगे तो वो गोल होगी, वो किसी के अंदर घुसने की सलाहियत नहीं रखती जी, लेकिन प्रेशर की वजह से वो घुस जाती है। ठीक। और जो छर्रे होते हैं वो भी आमतौर पर ऐसे होते हैं। अलबत्ता अगर वाकईतन कोई गोली इस नौयत की हो या छर्रा इस नौयत का हो जो कि चीर सकता हो और जिसने फेंका है उसने जो है वो तस्मिया पढ़ के फेंका है, तो उस सूरत में वो हलाल हो सकता है। लेकिन ये जो नॉर्मल सूरत है कि कोई भी गोली मार दी, कोई भी छर्रा मार दिया, और इसमें बस जो अहले फन है उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये जिस तरह की आप यानी छर्रा बता रहे हैं यानी जिसके अंदर चीरने की सलाहियत हो तो वो रफ्तार नहीं पकड़ता, लिहाजा उसकी एक शेप ख़ास बनाना ये मजबूरी होती है। ठीक। तो आम तौर पे इस तरह के छर्रे नहीं होते जो चीरें, लेकिन अगर कोई हो तो उसूल यह है कि अगर उसको तस्मिया पढ़ के फेंका गया तो वो हलाल हो जाएगा, उसका खाना ठीक होगा।
और इस किस्म का जैसे गोल छर्रा है तो उस सूरत में फिर यह है कि अगर उस वो आपको मिल गया और आपने उसको ज़बह कर लिया, चाहे उसकी जान निकलने वाली हो लेकिन फड़फड़ा रहा हो तो भी आपने ज़बह कर लिया तो वो हलाल होगा। सही, बहुत शुक्रिया। मुझसे आपको अगला सवाल पूछा है और वो ये है कि क्या औरतों के लिए आज के दौर में फिटिंग वाला बुरका पहनना सही है? जी, बुरके का मकसद जो है वो पर्दा है और अपनी जीनत को पोशीदा करना है जी। तो लिहाजा बुरके के अंदर ख़ुद भी जीनत नहीं होनी चाहिए, यानी जिस पर आजकल डिज़ाइन बने होते हैं या काम हुआ होता है जी, तो कशीदाकारी होती है, तो बुरके के अंदर वो भी नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ ये कि बुरका अगर इतनी फिटिंग वाला है कि उससे आज़ा ज़ाहिर होते हैं जी, तो ये भी ठीक नहीं होगा। सही, अलबत्त फिटिंग से मुराद ये है कि बहुत खुला नहीं है और कुछ यानी फिटिंग वाला है, आज़ा ज़ाहिर नहीं हो रहे, ठीक, तो फिर उसकी गुंजाइश हो सकती है। सही, उसकी गुंजाइश हो सकती है। आली पूछते हैं कराची से अगला सवाल कि हमारे यहाँ नामहरम ख़वातीन हमारे घरों में आती हैं, मसलन हमारी चची हैं, मामी हैं, तो वो हमसे हाथ मिला के मुसाफा करती हैं, तो हम जब इनकार करते हैं तो उससे हमारे घर वाले ये कहते हैं कि इससे नाराज़गी पैदा होती है, तो या इसका यानी शरी नुक्ता नज़र से क्या वो है कि हमें क्या करना चाहिए? जी, ये बहुत एक ग़लत रस्म हमारे ख़ानदानों में चल पड़ी है कि जो महरम गैर महरम हर किस्म की ख़वातीन जो हैं वो यानी मुसाफे का रिवाज चल पड़ा है कि मुसाफा करते हैं, तो ये तो उसूली तौर पर ये ठीक नहीं है। ख़वातीन का एक अलग सिलसिला होना चाहिए, मर्दों का अलग सिलसिला होना चाहिए। महारिम के सामने आना जाना हो सकता है और कभी महारिम से हाथ भी मिला लिया तो इसकी गुंजाइश है, लेकिन हर एक से हाथ मिलाना या हाथ मिलाने की आदत पड़ जाना ये बजाते खुद पसंदीदा नहीं, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि ये जो रिश्ते हैं आमतौर पर ये होती तो बड़ी उम्र की हैं लेकिन बहुत बड़ी उम्र की नहीं होती, तो अगर तो बहुत बड़ी उम्र की हों बूढ़ी हों तो उस सूरत में तो इसकी गुंजाइश हो सकती है कि चलें बहुत ज़्यादा वो बूढ़ी हो गई हैं, पर्दे का हुक्म उनसे हटा हुआ है जी, तो ठीक है, उनका चेहरा देख लिया और कभी ज़्यादा इसरार किया तो हाथ भी मिला लिया, तो इसकी गुंजाइश हो सकती है। लेकिन अगर वो जैसे वैसे रिश्ते में बड़ी हैं लेकिन 40-45 साल की हैं, नॉर्मल जिस तरह की ख़वातीन होती हैं, तो उस सूरत में आपके लिए हाथ मिलाना जायज़ नहीं है। आपको हर सूरत उससे बचना चाहिए और थोड़ा बहुत अगर उसमें नाराज़ी होती है तो उसका तामुल करना चाहिए, बदतमीज़ी से आप बचें, ठीक, और कोशिश करें कि किसी और ज़रिए से अपने वालदैन को और रिश्तेदारों को खुश करने की कोशिश करें, लेकिन खुश करने का ये तरीका ठीक नहीं है कि आप ख़ुद गुनाह के अंदर मुलव्वस हो जाएं। ठीक, बहुत शुक्रिया। आज के माशरे में जो सूरत हाल है उसके हवाले से मुफ्ती साहब ने बड़ी वजाहत से माशाल्लाह फरमाया। तो इसका अगला जो सवाल हमसे पूछा गया है वो मोहम्मद अहमद पूछते हैं, कुहाड़ से पूछते हैं कि क्या ये दुरुस्त है अगर जेब में मिसवाक हो तो खुदा न खासा एक्सीडेंट की सूरत में बंदे को कुछ होता नहीं है, तो इसकी क्या हकीकत है? जी, ये तो कभी सुना नहीं, किसी हदीस में भी नहीं सुना और वैसे भी यानी उलमा की मजालिस में भी कभी नहीं सुना जी, और तबलीगी जमात के भी हादसे होते रहते हैं, उनकी अंडियाँ टूटती रहती है जी, तो इसका मामूल भी यही है कि जेब में उनकी मिसवाक होती है फिर भी टूट जाती है, तो बज़ाहिर ऐसी कोई बात शरीयत में नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये मुफ्ती साहब से हमारा आखिरी सवाल था, इसके बाद इंशाल्लाह हम जाएंगे मुफ्ती उवैस साहब की खिदमत में और उनसे जो सवाल पूछा है वो पूछा है जी मकबूल ने, वो पूछते हैं मुफ्ती उवैस साहब से कि क्या आईने के सामने नमाज अदा हो जाती है? मुफ्ती साहब, आईने के सामने नमाज पढ़ने से नमाज हो जाती है, लेकिन अगर आईना ऐसा हो कि उसके सामने खड़े होने से अपना अक्स नज़र आ रहा है जी और वो खुशू खुजू में खलल का ज़रिया बन रहा है, तवज्जो बट रही है, तो ऐसे आईने के सामने नमाज पढ़ने से नमाज में कराहत आती है, ठीक है, और इस सूरत में एहतियात करनी चाहिए कि ऐसे आईने के सामने नमाज ना पढ़ी जाए बल्कि ऐसी जगह का इंतखाब किया जाए कि जहाँ पर इंसान खुशू खुजू के साथ नमाज पढ़ सके, ठीक है, और इंसान की तवज्जो ना बटे और अल्लाह ताला की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा रुजू हो, तो ऐसी कोई सूरत इख्तियार करनी चाहिए। लेकिन अगर मस्जिद है कहीं और जगह नहीं मिल पा रही तो इंतज़ामिया को इस बात की तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए कि ऐसे आईने के सामने या ऐसे शीशे लगाए गए हैं तो उनके सामने पर्दे लगाए जाएँ कि जिसकी वजह से नमाजियों का जो खुशू खुजू है जो पहले होता ही नहीं है, जो हल्का फुल्का सा है, तो उसके अंदर असर ना पड़े। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मुझ साहब का अगला सवाल पूछे हैं, अज़ीज़ ख़ान ने पूछते हैं कि रज़ात के मसले की वजाहत फरमा दें, क्या इसका असर दूसरे बहन भाइयों पर भी होता है या जिसने दूध पिया है सिर्फ उसी बहन भाई पर इसका असर होगा? कि जिस बच्चे या बच्ची ने दूध पिया है सिर्फ इस बच्चे का उस मुर्ज़िया जिस खातून ने दूध पिलाया है उसके साथ और उसके बच्चों के साथ ताल्लुक पैदा होता है जी, कि जिसकी वजह से निकाह करना इस मुर्ज़िया खातून के साथ और जो इसके औलाद वगैरह हैं उनके साथ हराम होता है। ठीक है, लेकिन जो दूध पीने वाला बच्चा बच्ची है तो इसके जो दीगर बहन भाई हैं तो उनका ताल्लुक इस खातून के साथ या इसके
जो औलाद है उनके साथ पैदा नहीं होता, सही, तो उनके साथ निकाह करना जायज़ होता है बशर्ते कि कोई और हुरमत की वजह मौजूद ना हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अगला सवाल पूछा है अबू फहद ने रियाज से, पूछते हैं कि उमरा की नीयत से घर से निकले लेकिन लबैक पढ़ना भूल गए, तो इस सूरत में क्या कफारा देना पड़ेगा मुफ्ती साहब? जी, उमरे के अंदर उमरे के अहराम के शुरू होने के लिए ये ज़रूरी होता है कि नियत के साथ साथ तलबिया भी पढ़ी जाए जी, या तलबिया के कायम मकाम जो अल्फाज हैं जो कलिमात हैं वो पढ़े जाएँ जी, लेकिन नियत के साथ तलबिया का मुत्तसिल होना हकीकतन ये ज़रूरी है या नहीं है? सही। तो हनफिया के नज़दीक नियत के साथ तलबिया का मुत्तसिल होना हकीकतन ये ज़रूरी नहीं है, बल्कि नियत पहली पाई जाए और तलबिया के जो अल्फाज हैं जो कलिमात हैं बाद में अदा किए जाएँ तो इससे भी अहराम शुरू हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर आपने जब अहराम बांधा तो अहराम की नियत तो आपने कर ली थी, लेकिन तलबिया के कलिमात कब अदा किए तो उसमें मुख्तलिफ रिवायात हैं, तो बाज़ रिवायत से ही मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुल हनीफ़ा के मकाम पर पहुँच कर वहाँ पर आपने तलबिया के अल्फाज अदा किए थे। तो इस हनफिया ने इस्तदलाल किया है कि नियत के साथ तलबिया का मुत्तसिल होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि इत्तिसाल पाए जाए इस तरह भी तलबिया के कलिमात कहे जा सकते हैं, और अगर बाद में कहे जाएँ लेकिन जो मिकात की जो हदूद है उसको क्रॉस करने से पहले पढ़ ली जाए तो तब भी तलबिया के जो कलिमात हैं वो सही हो जाएंगे, लेकिन अगर मिकात को क्रॉस कर लिया और उसके बाद तलबिया के कलिमात अदा किए गए पढ़े गए तो उस सूरत में दम देना वाजिब होगा, और अगर उससे पहले पढ़ लिया तो फिर दम देना वाजिब नहीं है, कुछ भी लाजिम नहीं होगा। ठीक है, बहुत उम्दा जवाब दिया मुफ्ती साहब ने। अगला सवाल पूछा है अबू फहद ने रियाज से, क्या फ़र्ज नमाज के सजदे में तस्बीह के बाद और दुआएं पढ़ सकते हैं? जी, फ़र्ज नमाज में जो तस्बीहात हैं उनके पढ़ने के बाद वो दुआएं जो कुरान और हदीस में मनकूल हैं उनको पढ़ा जा सकता है, लेकिन ये सूरत में है कि जब इनफरादी तौर पर नमाज पढ़ी जा रही है जी, और अगर इनफरादी तौर पर नमाज नहीं पढ़ी जा रही बल्कि जमात के साथ नमाज पढ़ी जा रही है, तो फुकहा ने लिखा है कि अगर पीछे मुक्तदी ऐसे हैं कि जिनके बारे में जन्न गालिब यह है, गुमान ये है कि सजदे को लंबा करने की वजह से उनकी वो बुरा महसूस नहीं करेंगे तो उस सूरत में पढ़ने की गुंजाइश है, लेकिन आम हालात में जो फ़र्ज़ नमाज होती है जमात के साथ पढ़ी जाती है तो सिर्फ तस्बीह हाथ पर इत्तफाक करने चाहिए, बाकी दीगर जो दुआएँ हैं कुरान और हदीस में मनकूल हैं उनको ना पढ़ा जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब का। आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है मुफ्ती मोहम्मद साहब ने, जो कि शेखुल हदीस हैं और रईस हैं दारुल्इफ्ता जामिया तुर्शीद कराची के, तो इंशाल्लाह उनकी खिदमत में सवाल लौटेगा। और पूछा है उम्मे उसामा ने कैलिफोर्निया से, क्या वज़ू के बग़ैर मुफ्ती साहब मोबाइल की स्क्रीन पर कुरान के अल्फाज को हम छू सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मोबाइल के स्क्रीन पर जो अल्फाज हमें नज़र आते हैं वो कोई पेपर पर लिखे हुए अल्फाज की तरह नहीं होते, बल्कि वो यूँ समझें कि बरकी लहरें होती हैं जी, जो नकुश बनकर हमारे सामने ज़ाहिर होती हैं, और वो सॉफ्टवेयर होता है, और सॉफ्टवेयर की तारीफ ही ये है कि वो अनटचेबल है जी, उसे छुआ नहीं जा सकता, तो इसलिए उसको हाथ लगाना जायज़ है। अलबत्ता बाज़ उलमा इसमें एहतियात का फतवा देते हैं और ये कहते हैं कि वज़ू के बग़ैर नहीं छूना चाहिए, तो इसलिए ज़्यादा बेहतर बात तो ये है कि वज़ू करके ही हाथ लगाया जाए, लेकिन जायज़ है बग़ैर वज़ू के भी छूना। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब का। अगला सवाल पूछा है हिना ने मुंबई से, पूछते हैं कि मेरी बड़ी बहन के सीने पर ज़ख्म है, उससे सजदा करने से खून निकलने लगता है, क्या वो मर्दों की तरह सजदा कर सकती हैं? जी, ऐसे उजर में बिल्कुल वो मर्दों की तरह सजदा कर सकती हैं, इसमें कोई हरज की बात नहीं। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है जैन तारिक ने सऊदी अरब से, पूछते हैं कि फ़र्ज़ नमाज की जमात हो रही हो तो सुन्नत पढ़ना कैसा है? आम फ़राइज़ में तो हुक्म यह है कि अगर अव्वल तो वक्त देख कर सुन्नतें शुरू करनी चाहिए, जमात के वक्त का जमात के क़याम का जो वक्त होता है वो मालूम मुतय्यन होता है जी, तो इतना पहले सुन्नतें शुरू करना के दरमियान में फ़र्ज़ नमाज शुरू हो जाएगी ये ठीक नहीं है, लेकिन अगर किसी ने चार सुन्नतें मिसाल के तौर पर ज़ोर के शुरू कर दी जी, तो दो रकत अगर उसकी अभी पूरी होने वाली थी कि नमाज खड़ी हो गई तो वो दो रकत पर सलाम फेर ले, ठीक है, ये उसके नफल हो जाएंगे और सुन्नतें बाद में वो अदा करे, और अगर तीन रकतें हो गई थी फिर जमात खड़ी हो गई तो जल्दी से चौथी रकत पढ़कर फिर नमाज में शरीक हो, लेकिन ये तरीका ठीक नहीं है। पहले से वक्त देख लेना चाहिए कि इतना वक्त है कि मैं सुन्नतें पढ़ सकूँगा। अलबत्ता फजर की नमाज की जो सुन्नतें हैं चूँकि वो बहुत ज़्यादा मुअक्कद हैं, तो उनके लिए हुक्म ये है कि जहाँ जमात हो रही है जिस हाल में, उस हाल में पढ़ना मकरूह है, उससे हटकर किसी सुतून के पीछे बरामदे में सहन में
आप सुन्नतें अदा कर सकते हैं बशर्ते कि आपको जमात मिलने का इम्कान हो। अगर जमात ही निकल जाने का अंदेशा हो तो फिर वो सुन्नतें छोड़ देनी चाहिए, उनको नहीं पढ़ना चाहिए। बहुत शुक्रिया मुसाब का बड़ा तफसीली जवाब दिया। अगला सवाल जो पूछा है मुसाब से वो शकील अहमद ने पूछा है, सऊदी अरब से पूछते हैं कि नमाज के अंदर रुकू से उठने के बाद मुक्तदी को रब्बना लकल हम्द कहना अफजल है या रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी कहना अफजल है। देखें ये इस पर मौकूफ़ है कि इमाम साहब कितना वक्फ़ा देते हैं। अगर वो इतना वक्फ़ा देते हैं कि ये दुआ पढ़ी जा सकती है तो ये पूरी दुआ पढ़नी चाहिए, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्दु हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी। और ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल नहीं था, आम मामूल था अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्दु मिल अस्समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा वमिल अमा शिता मिन बादु, तो ये दुआ पढ़नी चाहिए। लेकिन ये उस सूरत में है कि जब इमाम रुकू से उठने के बाद सजदे में जाने से पहले ख़ुद इस तरह के अज़कार करता हो और इतना वक्फ़ा मिल जाता हो। अगर वो उससे पहले पहले सजदे की तरफ चला जाता है तो फिर मुक्तदी के ज़िम्मा उसकी इक्तदा वाजिब है, फिर अज़कार पढ़ना ठीक नहीं है। सही, बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है मोहम्मद इमाद ने कुहार से पूछते हैं कि अगर एक इमाम एक सजदा अदा कर चुका हो और दूसरे सजदे में हो तो नमाज में शरीक होने वाले हजरात इसी सजदे से शरीक होंगे या सजदे के बाद के रुकन से शरीक होंगे? नहीं, जब इमाम को जिस हालत में पीछे आने वाला देर से आने वाला पाए वो उसी हालत में शरीक हो जाए, दूसरा सजदा है तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए, उसी में शरीक हो जाना चाहिए। बाज़ फुका ने लिखा कि क्या मालूम वही सजदा मगफरत का ज़रिया बन जाए। जी बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है बिनते आदम ने पूछते हैं कि नमाज के दौरान अगर बच्चे तंग कर रहे हों तो क्या तेज़ आवाज़ में तिलावत करके बच्चों को तंबीह कर सकती हूँ? इसी तरह अगर किसी ने कई बार ऐसा किया तो नमाज का हुक्म क्या होगा? नीज क्या आम हालत में औरत के तेज़ आवाज़ में तिलावत करने से नमाज हो जाती है? देखें औरत की नमाज चाहे वो सितरी नमाज़ें हों या जहरी नमाज़ें हों, यानी जिनमें मर्द हज़रात जहरन किरात करते हैं मस्जिद में बाजमात नमाज पढ़ने वाले इमाम साहब जहरन किरात करते हैं, उनमें भी उसके ज़िम्मा सितरन किरात ही लाजिम है, उसके लिए जहरन किरात जायज़ नहीं है। ठीक है, लेकिन अगर किसी ने ऐसा कर लिया तो नमाज हो जाएगी, लेकिन इसमें बच्चों को तंबीह करने की नीयत नहीं करनी चाहिए। ये बहुत बुरी बात है कि तलावत को तंबीह का ज़रिया बनाया जाए, ये नियत करनी चाहिए कि मेरी तवज्जो जो बट रही है शोर की वजह से तो वो तवज्जो मुझे हासिल हो जाए और मेरे नमाज का खुशु खुजू फोत ना हो। लेकिन इस नियत से भी जहरन किरात करना ठीक नहीं है, अलबत्ता नमाज हो जाएगी कभी कभार ऐसा हो जाए तो। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल जाएंगे इंशाल्लाह मुफ्ती अवैस साहब की खिदमत में। पूछा है मोहम्मद फुरकान ने इंडिया से, पूछते हैं अगर रमज़ान में मुअज्जिन ने भूल कर इफ्तार के वक्त से पहले अजान दे दी और किसी ने खजूर मुंह में रख लिया और एक दांत भी मार लिया, फिर मुअज्जिन ने अजान रोक दी, तो इसने इससे जो खजूर मुँह से निकाल लिया तो क्या उसका रोज़ा हो गया? नहीं, अगर खजूर का रस मुँह में चला गया तो उसका हुक्म क्या होगा? देखिए सूरत में अगर खजूर का कोई ज़र्रा या रस हल्क से नीचे उतर गया है तो तब तो रोज़ा टूट गया है जी। लेकिन अगर खजूर का कोई ज़र्रा और रस हल्क से नीचे नहीं गया बल्कि जैसे इसने रखा और फौरन उसने अजान बंद कर दी और उन्होंने फौरन थूक निकल दिया तो सूरत में इनका रोज़ा बाकी है, रोज़ा नहीं टूटेगा। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है मिसेस मुबशर ने कराची से, पूछते हैं कि सजदा तिलावत के लिए जहाँ बैठ कर कुरान करीम पढ़ रहे हैं वहीं बैठे हुए सजदा कर सकते हैं या खड़े होकर सजदा करना चाहिए? देखिए इस सूरत में अफजल तरीका तो यही है कि सजदा करने के लिए खड़ा होकर फिर अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाया जाए जी, और फिर तस्बीहात कहने के बाद अल्लाह अकबर कहकर फिर खड़ा हुआ जाए जी। लेकिन अगर कोई बैठे बैठे सजदे में जाता है और तस्बीहात पढ़ने के बाद फिर दोबारा अल्लाह अकबर कहते हुए बैठ जाता है तब भी सजदा तिलावत अदा हो जाता है, लेकिन पहला तरीका ही अफजल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है शाकिरुल्लाह ने सवाल से, पूछते हैं कि दौरान तिलावत सजदा वाली आयत पढ़ कर पारा पूरा करके बाद में सजदा अदा करता हूँ तो क्या ये दुरुस्त है? जो सजदे वाली आयत जब पढ़ी जाती है तो उसके बाद जो सजदा लाजिम होता है तो सजदा करना फौरन वाजिब नहीं होता बल्कि ताखीर के साथ लाजिम होता है जी। तो लिहाजा अगर किसी ने ताखीर के साथ यानी पारा ख़त्म होने के बाद सजदा तिलावत को अदा किया है जी तो इसमें कोई हरज कोई मुज़ायका नहीं है, सजदा तिलावत अदा हो जाएगा। ठीक है, जाएंगे इंशाल्लाह। मुफ्ती मोहम्मद साहब की खिदमत में सवाल पूछा है मकबूल ने कि क्या मैयत को गुसल देने वाला मैयत को गुसल देने के बाद ख़ुद भी गुसल करेगा? नीज क्या मैयत को गुसल देते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ना सुन्नत है? मैयत को गुसल देने वाले के लिए मुस्तहब है कि वो ख़ुद गुसल करे,
فرض واجب نہیں ہے البتہ اگر میت کے جسم پر ظاہری طور پر کوئی نجاست لگی ہوئی ہو اور اس کو غسل دینے والے کو یہ ظن غالب ہو کہ اس کے چھینٹے میرے بدن پر پڑے ہیں اور جگہ جگہ سے بدن ناپاک ہو گیا ہے تو پھر غسل کرنا واجب ہوگا ٹھیک ہے باقی غسل دیتے وقت روسی پڑھنے کا ذکر کسی حدیث میں نہیں ہے بہت شکریہ اگلا سوال پوچھا ہے سہیل صدیقی نے پوچھتے ہیں کہ بعض حضرات مسجد میں نماز سے پہلے ٹہل ٹہل کر ذکر و اذکار کرتے ہیں جبکہ کچھ لوگ مسجد میں اس طرح چہل قدمی کرنے کو منع کرتے ہیں اس میں درست کیا ہے نیز کیا اس امام اور معتکف کے لیے کچھ رعایت ہے یا نہیں دیکھیں مسجد عبادت کی جگہ ہے لیکن وہاں کوئی مباح کام کرنا بھی جائز ہے تو اگر کوئی آدمی مسجد میں عبادت کی نیت سے گیا ہے اور ذکر و اذکار میں مشغول ہے اور نماز کھڑی ہونے میں دیر ہے یا بیچ کے کسی وقت میں وہ گیا ہے اور اس دوران وہ چہل قدمی کرتے ہوئے ذکر و اذکار کر رہا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے ان کو منع نہیں کرنا چاہیے اور امام کا وقت چونکہ زیادہ تر مسجد میں گزرتا ہے اور آس پاس بعض اوقات اس طرح کی جگہ بھی نہیں ہوتی جہاں چہل قدمی کی جا سکے تو اگر ذکر و اذکار کرتے ہوئے اعتکاف کی نیت بھی کر لیتا ہے اور چہل قدمی کرتا ہے یا معتکف اس طرح کرتا ہے تو جائز ہے کوئی حرج نہیں بہت شکریہ اگلا سوال پوچھا ہے مصطفیٰ سے محمد نیاز نے سعودی عرب سے پوچھتے ہیں اگر پردیسی لوگ جب گھر جاتے ہیں تو قریب ترین کے فوت شدگان کے گھر جاتے ہیں جو تقریباً 10 مہینہ سال پہلے فوت ہوتے ہیں اور ان کے گھر جا کر تعزیت اور دعا کرتے ہیں کیا یہ عمل صحیح ہے دیکھیں جو لوگ حاضر ہوتے ہیں کسی بھی بستی میں کسی شہر میں کوئی فوت ہوا ہے تو اس شہر کے لوگ ہیں جو 3 دن کے اندر اندر آ کر تعزیت کر سکتے ہیں تو ان کے لیے تو 3 دن تعزیت کے لیے مقرر ہیں 3 دن کے بعد ان کے لیے مکروہ ہے جی لیکن جو لوگ دور ہیں اور وہ 3 دن کے اندر نہیں آ پائے وہ بعد میں آتے ہیں تو جب بھی وہ آئیں وہ تعزیت کے لیے جا سکتے ہیں اس میں کوئی حرج کی بات نہیں بہت شکریہ اگلا سوال پوچھا ہے ہادیہ گل نے پوچھتی ہیں کیا یہ حدیث مبارکہ ہے کہ جو شخص مومن مرد اور عورتوں کے لیے مغفرت کی دعا کرے تو اس کو تمام مسلمانوں کے برابر نیکیاں ملیں گی جی اس طرح کی 2-3 روایات ہیں موجم طبرانی طبرانی میں ہیں جی دوسری کتب حدیث میں ہیں اور ایک روایت حضرت عبادت بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو موجم طبرانی میں ہے اس میں یہ ہے کہ من استغفر للمؤمنین والمؤمنات كتب اللہ له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة جی جو آدمی مومنین اور مومنات کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر مومن اور مومنہ کے بدلے اس کو ایک نیکی عطا فرماتے ہیں صحیح لیکن یہ تینوں روایات ضعیف ہیں تو اس لیے اس پر ایسا اعتقاد یقینی طور پر رکھنا کہ ضرور ایسا ہوتا ہے یہ تو ٹھیک نہیں ہے جی لیکن بعض حضرات نے اس طرح کی روایات کی تحسین بھی کی ہے مجمع الزوائد میں علامہ حیثمی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو جید الاسناد کہا ہے اور علامہ البانی نے بھی اس کی تحسین کی ہے جی تو اس لیے امید رکھنی چاہیے کہ ایسا ہوگا ویسے بھی مومنین اور مومنات کے لیے مغفرت کی دعا کرنے کا قرآن پاک میں ذکر ہے ٹھیک تو اس کی فضیلت مسلم ہے لیکن یہی متعین فضیلت یقینی طور پر ثابت نہ سمجھی جائے جی تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے امید رکھی جا سکتی ہے صحیح بہت شکریہ صاحب اگلا سوال پوچھا ہے عبد اللطیف نے دبئی سے پوچھتے ہیں کہ رمضان میں نکاح کرنا کیسا ہے اور ولیمہ کیسے کرنا چاہیے کیا افطاری کی صورت میں ولیمہ ہو سکتا ہے رمضان میں نکاح کرنا بالکل جائز ہے اور افضل مہینے میں نکاح کرنا تو بہت برکت کا ذریعہ ہے اور ولیمہ کرنے کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ آدمی لمبا چوڑا دعوت کا انتظام کرے کھانے کھلائے بلکہ ہر آدمی بقدر استطاعت چائے بسکٹ کھلا دے کوئی ٹھنڈا پلا دے چھوٹا موٹا کھانا کھلا دے افطاری کروا دے تو اس سے ولیمہ ادا ہو جاتا ہے ٹھیک ہے مہر فاطمی بیان کر دیجیے مہر فاطمی کے سلسلے میں 2 روایتیں ہیں ایک روایت یہ ہے کہ وہ 480 درہم جس کے چاندی کا وزن بنتا ہے 1.632 کلو گرام یعنی 1.5 کلو سے کچھ زائد اور دوسری روایت 400 مثقال کی ہے اس کا وزن بنتا ہے 1.944 یعنی 2 کلو سے تھوڑا سا کم تو دونوں روایتیں ہیں لیکن پہلی روایت بہت ساری کتب حدیث میں ہے کتب سیرت میں ہے اور دوسری روایت صرف تاریخ خمیس میں ہے تو اس لیے پہلی روایت زیادہ راجے اور قوی ہے
صحیح, بہت شکریہ مفتی صاحب کا. جو سوالات کا سیشن تھا جو ہم نے پوچھنے تھے مفتی صاحب سے وہ پورے ہوئے. جاتے ہیں مفتی اویس صاحب کی خدمت میں اور سوال پوچھا ہے ان سے. سیدہ آمینہ نے پوچھ رہی ہیں کہ نماز اور روزہ کب سے فرض ہوتے ہیں, قضائے عمری کس عمر سے شروع کی جائے گی؟ نماز اور روزے کا فرض ہونے کی جہاں تک بات ہے جی, تو بالغ ہونے کے ساتھ ہی نماز کے حکم کی تعمیل کرنا اور فرض نماز کی تعمیل کرنا یہ ضروری ہو جاتا ہے. لیکن اگر کسی کے اوپر بلوغ کے آثار نظر نہ آئیں, علامات نظر نہیں آئیں, تو فقہا نے لکھا ہے کہ 15 سال کی جو عمر ہے تو 15 سال کے گزرنے کے ساتھ ہی فرض نماز کی تکمیل اور روزے کی تکمیل کرنا لازم ہو جائے گا جی. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہی نہیں لینا چاہیے کہ 15 سال سے پہلے بچے یا بچی کے لیے نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے یا اس کو اوپر تنبیہ نہ کی جائے اور جی. اس کی ترغیب نہ دی جائے, بلکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب بچہ 7 سال کا ہو تو اس کو نماز کا حکم دینا چاہیے, ٹھیک ہے, اور جب وہ 10 سال کا ہو تو اس پر سختی کرنی چاہیے, تنبیہ کرنی چاہیے تاکہ نماز پڑھے. بس اوقات ایک چیز ایسی ہوتی ہے کہ فرض تو نہیں ہوتی لیکن فرض کی عادت ڈالنے کے لیے اور وہ چیز اس کو سمجھانے کے لیے اور اس پر پکا کرنے کے لیے اس سے پہلے ہی شروع کروا دیا جاتا ہے جی. تو اس لیے جیسے 10 سال عمر ہو جائے تو بچے پر سختی کر کے نماز کا حکم دیا جائے تاکہ جب وہ بالغ ہو تو بالغ ہونے کے بعد جو عادت اس کی بن چکی ہے اس کو جاری رکھنا آسان ہو جائے جی. اگر اس پر پہلے سختی نہیں کی جائے گی تو 15 سال کے بعد جب آپ حکم دیں گے اس کو کہیں گے تو اس کو اپنے معمولات میں شامل کرنا اور عادت بنانا یہ مشکل ہو جاتا ہے. صحیح. اس لیے 15 سال سے پہلے 10 سال کے بعد ذرا سختی کر کے بچوں کو سمجھانے چاہیے اور ترغیب دینی چاہیے اور نماز کے لیے ان کو ساتھ لے کر جانے چاہیے. بہت شکریہ مصطفیٰ. اگلا سوال پوچھا ہے محمد بلکہ ام ایمان نے سعودی عرب سے, پوچھتی ہیں اگر بچے تلاوت کر رہے ہیں اور بیچ میں سجدہ والی آیت آ جائے اور بچے بار بار وہی سبق دہراتے ہیں تو اس طرح سجدہ تلاوت کتنی دفعہ واجب ہوتا ہے؟ جی, اگر مکان ایک ہی ہے اور جو آیت بار بار دہرائی جا رہی ہے وہ بھی ایک ہے تو صورت میں ایک ہی سجدہ تلاوت واجب ہوگا. صحیح, بہت شکریہ. اگلا سوال پوچھا ہے ابو فہد نے ریاض سے کہ وتر تہجد کے بعد پڑھنے کی نیت سے تو سو ہے لیکن جب بیدار ہو جائے تو فجر ہو رہی تھی, کیا فجر سے پہلے وتر پڑھ لیں یا بعد میں قضا کرنا ہوگا اس کو؟ لیکن اس صورت میں یہ دیکھیں گے کہ جس کی یہ وتر کی نماز قضا ہوئی ہے یہ صاحب ترتیب ہے یا نہیں ہے. صاحب ترتیب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جس کی کوئی نماز قضا نہیں ہو یا اس کی نماز قضا ہوئی لیکن 6 سے کم ہے, تو اگر وہ صاحب ترتیب ہے تو اس صورت میں پہلے وہ وتر کی نماز پڑھے گا اور پھر فجر کی نماز پڑھے گا. اگر اس کے برعکس کر دیا تو اس کی نماز نہیں ہوگی. لیکن اگر صاحب ترتیب نہیں ہے یعنی اس کی زندگی میں 6 یا 6 سے زیادہ نمازیں قضا ہوئی ہیں تو اس صورت میں فجر کی نماز سے پہلے بھی وتر پڑھ سکتا ہے اور فجر کی نماز کے بعد بھی پڑھا جا سکتا ہے. اس صورت میں یہ اختیاری آپشن ہے اس کے پاس. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اگلا سوال پوچھا ہے محمد مجاہد نے کویت سے, پوچھتے ہیں کسی محرم عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جی, عورت چاہے محرم ہو یا غیر محرم ہو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹے گا. بہت شکریہ. آج کا جو ہمارا سوالات کا سیشن تھا پروگرام کا پورا ہوا, تو انشاءاللہ ہم اگلے کل کے پروگرام میں اپنے نئے سوالات کے ساتھ اور اپنے سینئر ترین مفتیان کرام کے پینل کے ساتھ دوبارہ آپ حضرات کی خدمت میں انشاءاللہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.